इरशाद खान की साढ़े पे यूट्यूब है न्यूज़ चैनल। और दोस्तों शुरू करें आज की वीडियो। और दोस्तों पूछते हैं उस्ताद की क्या हिसाब किताब है। अस्सलाम वालेकुम सही उस्ताद जी, क्या हाल है? ठीक ठाक हो? तबीयत से ठीक है उस्ताद जी? क्या हिसाब किताब है तुम्हारा? सही है? अच्छा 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 ठीक है।